दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आप देख रहे हैं अंसारी फार्म नवाबगंज, डिस्ट्रिक्ट बरेली, उत्तर प्रदेश से। दोस्तों आज हमने पानी फिर से खोला है। 4 दिन बाद बच्चा नहाने गया आज हमारा, क्योंकि आज धूप निकली है थोड़ी, तो इसलिए हमने खोल दिया गया बच्चा। 4 दिन से बच्चा नहाया नहीं था और साथ में पानी भी चला दिया है गर्म। आप देख सकते हैं इंजन चल रहा है हमारा और पानी भरा जा रहा है, ताकि थोड़ा गर्म पानी भी हो जाए, क्योंकि पानी बहुत ठंडा है और पानी भरना भी था थोड़ा सा। तो पानी चलाया है इंजन हमने, और ये इंजन लगा है हमारा इधर जो चल रहा है। और राजहंस भी नहाने पहुंच गए हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, ज़्यादा से शेयर करें।